तो हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू प्रैंक। आज का प्रैंक बहुत ही तगड़ा बना है और बहुत ही कमाल का रिएक्शंस आए हैं। ये है शैम्पू, इसको मैंने लगाया है हाथों में और स्नीजिंग छींक वाला प्रैंक बनाया और रिएक्शंस बहुत अच्छे आए हैं। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा बात करके, सीधा मिलते हैं वीडियो के एंड में। तब तक के लिए बाय। चलो वीडियो देखो। बड़ोदरा कुछ है कैसा, कुछ कोई जगह है ऐसा? क्या नाम है? कड़ोदरा इधर से आगे है। अरे यार छी, अरे भाई इधर पहुंच दो। ये यार इधर गंदा लग नहीं अरे क्या कर रहे हो यार तुम? छी, तो इधर पहुंचो ना, इतना कैसे निकल गया? अपने साइड पे पहुंचो ना यार। मेरा नया है, अभी जाना है इंटरव्यू के लिए। आपको थोड़ा लगा लेना इधर ना। पहुंच लीजिए ना, कपड़े थोड़ी पोछा जाएगा यार। पैर के पीछे के पहुंच दोगे, पूरा गंदा हो गया। गंदा होगा। इधर पहुंचो ना। छी, अरे तो उधर पहुंचो ना यार भाई। इसके खुलिए में आप करो उधर, इधर पड़ता है तो फिर तुम पहुंच लो। सिर्फ इधर क्यों सीढ़ी कर रहे हो पूरा मत यार। अरे अंकल क्या है उसमें, गंदा थोड़ा हो गया तो नहीं मालूम, पूछ लेता हूँ। खड़ोदरा कोई जगह है क्या? खड़ोदरा किधर है? बड़ोदरा का रास्ता में। अरे यार छी, इंटरव्यू में जा रहा हूँ, गंदा लग गया कपड़े पे। अरे तो मेरे ऊपर डाल रहे हो, अरे पूछने दो अंकल। मेरे ऊपर पूछ रहे हो क्या? तो क्या हो गया? पूछने दो, थोड़ा गंदा लगा है, पूछने दो। पूछने दो ना अंकल, क्या हो गया? आप ऐसे कर रहे हो यार, बाप के बच्चे जैसा हूँ। पूछने दो। तो बाप के बच्चे जैसे तो नाक मेरे ऊपर लगाओगे? नाक नहीं है, नेका है खाली थोड़ा। नहीं, पूछने दो यार प्लीज। हाँ खटो भैया, इधर वो खटोतरा ऐसा कुछ कोई रास्ता है क्या? बड़ोदरा वो सीधे जाओ ना, यहाँ व्हाइट कार दिख रही है ना, वो पहुंच जाओगे। वहाँ से 10 रुपया लेगा, ऑटो वाला पहुंचा देगा। अरे यार छी, अरे थोड़ा लग गया यार भैया। तो अरे तो गंदा हो गया, थोड़ा लगा। बदतमीजी नहीं करने का यार, लग गया तो क्या हो गया? थोड़ा सा गंदा है, मेरा कपड़ा नया है। आपने पूछूं? मैं तुमको जो बोल रहा हूँ समझ जाओ बस। क्या ये मेरे ऊपर तो पहुंचोगे? लगान दो ना यार, अपना काम करो, नहीं लगान दो ना। क्या हो गया इसमें? गंदा है तो थोड़ा। तो बुला दूंगा ना। अब मैं नहीं बुलाऊंगा ऐसा। ठीक है, आपको मैं बुलाऊं कंडक्टर को? फालतू का भेजा हमारी क्या ही कर रहे हो? नहीं, लगा देने दो ना, थोड़ा थोड़ा लगाने दो अंकल। ओ क्या बड़ोदरा? अरे यार छी, अरे यार पोस यार, मैं इंटरव्यू के लिए जा रहा हूँ, गंदा हो जाएगा। सारे लोग कप चिन्ह दे मारे में पोस यार, काटी में पोतूंगा। गंदा हो गया थोड़ा। चिन्ह देता ना, लगाने दो ना। अरे नहीं यार, प्लीज यार, क्या होगा कपड़े में? सूख जाएगा। अरे नहीं सूख जाएगा, मेरे को मालूम है। बड़ा हरामी हो बेटा। कड़ोदरा, अरे यार छी, अरे क्या हुआ? इधर कुछ लो, अरे गंदा लग गया यार पूरा। ये सब जाऊंगा क्या लेके? इधर कुछ लो। इंटरव्यू हो रहा है, अभी जाऊंगा क्या ये लेके? ये ऐसे कर ले, ये कुछ है। नहीं नहीं, आपके कपड़े में पूछने दो, पानी है, पूछने दो कपड़े में अंकल। ओ अंकल पूछने दो यार, पानी दे दो। पूछने दो ना थोड़ा। क्या हो गया? पानी चल कर दो, चल कर दो। कपड़ा में पोछ लूंगा तो क्या हो जाएगा? नहीं नहीं, पानी मत चालू करो, इधर ही पोछ लेने दो। हाँ अंकल, थोड़ा पूछने दो। ओ काका, पूछने दो ना। वो काका, थोड़ा पूछने दो यार, गंदा लग गया है, थोड़ा पूछने दो। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। हाँ भाई से भाई, इधर कोई खटोतरा करके कोई जगह है क्या? कौन सा जगह? अच्छा हाँ, खटोतरा करके। हेलो, अरे छी साला, अरे वहीं पे क्या छोटी जगह? वो गंदा लग गया यार। अपना पहुंचना मेरे। अरे कपड़ा मेरा यार, अभी इंटरव्यू के लिए जाना है, थोड़ा पूछने देना यार। थोड़ा कपड़ा गंदा हो जाएगा, समझना दोस्त। मेरा में देखना यार, समझ नहीं रहा। मैं क्या करूं, मैं भी काम पे जा रहा हूँ यार। तुम्हारे में चल भी जाएगा, मेरा नया कपड़े में। बड़ा सेट मैं तो थी हूं तो। मत कर यार, पूछने दे यार। वो पूछ उधर। तू समझना भाई, मेरा कंपनी जाना है। ओए रुकना भाई, ओए ओए ओए। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? एक मिनट भाई से, हाँ पूछ लेता हूँ भाई से। भाई करो अरे यार गंदा लग गया भाई। गंदा लगा मेरे ऊपर पूछोगे? हाँ मेरे ऊपर पूछोगे? अरे मैं लग गया तो क्या करूँ? ये सब गंदी बात। नहीं यार, आप भी आदमी मेरे पास कपड़ा देखो ना, इसमें गंदा कपड़ा? मैं तुम्हारा चलेगा, मेरा देखो कैसा है।
दोस्तों गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। आप सब्सक्राइब करते नहीं हो तो सब्सक्राइब करो, और वीडियो ऐसी ही और मजेदार आती रहेंगी। तो तब तक के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट प्रैंक में। ख्याल रखिए, अच्छे से रहिए और बाय। और हाँ, जय श्री कृष्णा।